ध्यान से देखो इस बंदे को, इसकी वजह से आपको हार्ट अटैक भी आ सकता है, क्योंकि ये सिर्फ गाड़ी धोने का पूरे 12 लाख रुपए लेता है और फिर भी लोगों की लंबी लाइन लगती है। ये गाड़ी धो रहा है या नहीं दे रहा है, इतने पैसों में तो एक न्यू कार आ जाएगी। दरअसल इसका नाम है गुरुचरण साहोता, जो इंग्लैंड में रहते हैं। इनके कस्टमर वही लोग हैं जिनके पास रोल्स रॉयस, बुगाटी जैसी महंगी कारें होती हैं। फर्क बस इतना है कि ये कार वॉश के बाद माइक्रोचिप कंप्यूटर से चेक करते हैं कि पूरी कार पर छोटे से छोटा डस्ट तो नहीं है, अगर है तो उसको क्लीन कर देता है और गाड़ी को बिल्कुल नई जैसी बना देता है। यही वजह है कि लोग लाखों देकर भी इनसे कार धुलवाना चाहते हैं।